मैं सारे कपड़े करने लगी हूँ। एचे आजा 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 ये तो चढ़ जाएंगे। कहते पीऊता ना खाता ना आजा ठंड लग रही है, चल रहे हैं बेचारे। ये बैठे दो शेर सिंह भग लिए ये देखते ही एक ही रो चार जने कैसी वो स्टफ कर रही है एचे माँ दो की बैठी हुई तो वो जी में भी आई हुई है मम्मी ना अरे हटो तुम तो सगरे जाने में ऊपर लग गए। अरे मम्मी ये कुछ उम्मीद करते होंगे हम तो है ना कि हम इनके रोटी डाल रहे हैं।